बिहार के समस्तीपुर में लोको पायलट ने अपनी साहस और बहादुरी का ऐसा परिचय दिया कि आज हर तरफ इनकी चर्चा हो रही है। दरअसल समस्तीपुर रेलखंड के वाल्मीकि नगर और पनियावा स्टेशन के बीच बने पुल पर अचानक चलती ट्रेन पुल के बीचों बीच रुक गई। नदी के पुल पर ट्रेन को रुके देख यात्री घबराने लगे और किसी को कुछ समझ में नहीं आ रहा था। तभी लोको पायलट ने देखा कि ट्रेन के किसी वाल्व से एयर प्रेशर लीक हो रहा है और ट्रेन पुल के बीचों बीच रुक गई। ट्रेन ऐसी जगह रुकी थी जहाँ पर मदद पहुँच पाना भी संभव नहीं था। इसके बाद ट्रेन को चला रहे दोनों लोको पायलट ने अपनी साहस का परिचय देते हुए अपनी जान जोखिम में डालकर पुल से लटककर ट्रेन के नीचे से रेंगते हुए ट्रेन में हो रहे एयर प्रेशर लीकेज को ठीक करने के लिए निकल पड़े। धीरे धीरे ट्रेन के नीचे से रेंगते हुए और पुल पर लटकते हुए दोनों लोको पायलट लीकेज वाली